बात हसन बासट की संकट के बादल ऐसे चाये थे भारत भू की पावन माटी पर चीनी चूजे कुछ चड़ आये थे पर भारत के उन वीरों ने भी अतुलित शौर्य दिखलाया था बस चंद फोजियों के शौर्य को देख पूरा चीनी खेमा थर राया था भारत मा की यान की खातिर जान हथेली पर लेकर दोड़े थे सीने में देश प्रेम की ज्वाला थी गिंती में बेशक थोड़े थे भारत मा के टुकडे फिरहों ऐसाना वीर सपूतों को गवारा था अरे देश प्रेम में भरकर गूंजा सरहद पर हर हर महादेव का नारा था प्रेव भूमिगडवाल की गोद में एक फरिष्टा जस्वंत सिंग रावत बनकर आया था कल्युग में जनमा था फिर भी मृत्युंजय बनकर उसने दिखलाया था बचपन में गरीबी देखी फिर भी देश प्रेम ना भूले थे दिल में भगज सिंग रहते थे जो देश प्रेम की खातिर हस्ते हस्ते फासी पर जूले थे वीर जस्वंत जैसी शहादत हर फोजी का सपना है अरे वो ही तो थे जिनके कारण अरुनाचल आज भी अपना है अरुनाचल के तवांग में लड़ी वो नूरा नोंग की याद लड़ाई आती है दिल में देश प्रेम की ज्वाला दहख है उठती और आँखे नम हो जाती है दुरगम पथरीली राहो पर था वो युद्ध लड़ा जहां हाड कपाने वाली सरदी होती है कठिनाई का मतलब नहीं रहता जब फोजी के सीने पर वर्दी होती है आजादी के पंद्रा साल हुए थे और सरहद पर चीनी सापो ने फण फैलाया था संसाधन की कमी के कारण सेना को सरहद से पीछे बुलाया था पर मा को दुश्मन के हवाले कर बाबा जस्वंत को न वापस जाना था देश प्रेम की मूरत था वो आजादी का वो परवाना था सेना सरहद से चली गई पर त्रिलोक सिंग नेगी गोपाल गुसाईं और बाबा जस्वंत अपनी जिद पर अड़ बैठे और भारत मा की खातिर तीनों दुश्मन की चाती पर थे चड़ बैठे पीछे कैसे हट जाते तीनों भारत मा ने आवाज लगाई थी किस कदर खुश नसीब थे वो मा के आचल में शहादत पाई थी साथियों की शहादत हुई फिर भी बाबा जस्वंत थे वहीं डटे चीनियों के दात हुए खटे बार बार वो पीछे हटे भूखा प्यासा एक हिंदुस्तानी हजारों चीनियों पर भारी था तीन दिन हो गए थे फिर भी बाबा जस्वंत का शौर अभी भी जारी था अलग अलग बंकर में घुसकर बाबा जस्वंत ने हतियार ऐसे चलाए थे भारत ये सेना की गिंती को भी चीनी समझ नहीं कुछ पाए थे देश प्रेम की जब लहर उठी थी वीरांग नाओं ने भी गोलियां खूब चलाई थी पास के गाओं से नूरा और सेला चंडी बनकर आई थी अरे आमसी दिखने वाली वो दोनों काली थी या दुरगा माई थी भारत मा की खातिर दोनों रण भूमी में आई थी फिर नूरा को बंधी बनाकर राजचीनियों ने उगलवाया था एक सिपाही था जिसने तीन सो मारे ये सुनकर हर चीनी बोख लाया था बाबा जस्वन्त ने सरहद पर जाकर ऐसा शोर्य दिखलाया था अरे केवल 21 वर्ष की उम्र में उनको भारत माने गले लगाया था पूर का मंदिर देख आज भी छाती गर्व से फूल जाती है आजादी के परवानों की छवी उभर उभर कर आती है आज भी देश की कर रहे सेवा ऐसी अमिट उनकी ख्याती है और सरहद पर जो तनाव बढ़ा तो उनको छुट्टी भी नहीं मिल पाती है गुरुओं की बाणी याद उने थी उन वीरों के मैं सद के जाऊं जो दिल में उनके बस्ती थी गुरुओं की बाणी वो मैं तुमें सुनाऊं अरे चिडियों से मैं बाज लडाऊं गिदडों को मैं शेर बनाऊं सवालाक से एक लडाऊं तब गोबिंद सिंग नाम कहाऊ तब गो बिंद सिंह नाम कहाँ